अस्सलामुअलैकुम जी। कैसे हैं आप सब? चले शुरू करते हैं आज का हम लोग न्यू व्लॉग। वेलकम बैक टू अनदर न्यू व्लॉग। कपड़ों के ऊपर मेरे मत जाइएगा क्योंकि आपको पता है आपका भाई आया हुआ है दूसरे शहर। तो इंशाल्लाह कल हम लोग अगले व्लॉग में कपड़े चेंज करके आएंगे। आज हमें ऐसे ही बर्दाश्त कर लो आप लोग। तो यार आज सीन ये है कि आज लाहौर में है बैरिया टाउन में ऑटो शो। तो आपके भाई का प्लान बन गया है लाहौर जाने का, क्योंकि लाहौर में आपके भाई के ऑलरेडी एक दो कज़न हैं जिनको आप लोग अब मेरे पिछले ब्लॉग्स में देख चुके हो। और आपके भाई का दिल भी उन्हीं के साथ ही लगता होता है। तो बाकी चलते हैं उनके पास जाके ऑटो शो भी शोगल मेला लगाते हैं वहाँ जाके, और बाकी जी भी लाहौर वगैरह भी घूमते हैं और इन्जॉय करते हैं। बाकी अब हम चलते हैं लाहौर। हाँ तो यार अब हम लोग लाहौर पहुँच चुके हैं, और रास्ते में बैठ बैठ के ना ना बोल के मेरा तो गला भी हो चुका है ख़राब। अभी आवाज़ भी थोड़ी सी निकल रही है, मोटी सी आप लोगों को फील हो रही होगी। खैर ये सब कुछ छोड़िए, लाहौर में हम लोग पहुँच चुके हैं। अब हम लोग मिले हैं उस्मान से, जो कि है मेरी नन्ही सी जान, जिसके पिछले दिनों शादी भी हुई है, आप लोगों ने देखे होंगे व्लॉग्स में। खैर आज मेरी बर्थडे थी आपके भाई की, और आप लोगों में से किसी ने मुझे विश नहीं किया, और मुझे बहुत दुख हुआ इस बात का। लेकिन कोई बात नहीं, मैं अगले साल फिर वेट करूँगा आप लोगों का। कल उसकी बर्थडे है, बाकी हम लोग उसको विश करते हैं अभी उसके बर्थडे के लिए, ताकि उसका कल का दिन अच्छा गुजरे। मुझे नहीं मालूम मैं कल कहाँ आऊँगा, यहाँ होगा भी कि नहीं होगा, या उसके पास होगा कि नहीं होगा, या मुझे याद रहता है क्यों नहीं याद रहता, क्योंकि आपका भाई है बहुत बड़ा भुलक्कड़, भूल जाता होता आधी से ज़्यादा बातें। बाकी देखो क्या सीन्स बनते हैं क्या नहीं बनते हैं, इसीलिए बंदे को वक्त से पहले ही अगर कोई या चीज़ या शायद करा देनी चाहिए। इसीलिए अभी हम लोग उस्मान को विश करते हैं, और बाकी के मामलात हम लोग उसके बाद देखेंगे। हैप्पी बर्थडे दुल्ला भाई। हैप्पी बर्थडे एडवांस में आपको भी हैप्पी बर्थडे। कल मैंने होना नहीं है, पता नहीं कहाँ पे हूँ, आज यहाँ पे हूँ या ना हूँ, चलो आज भी लेकिन बहुत शुक्रिया। कोई बात नहीं। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। आपको भी आमीन। यार बहुत ज़्यादा टाइम हो गया यहाँ पे आके, और जिस काम के लिए अब हम लोग लाहौर आए थे ना वो काम करते हैं जाके। इसी में हमारी बेहतरी है, नहीं तो ऐसा क्या फ़ायदा लाहौर आने का कि हम लोग ऑटो शो पे भी लेट जाएं, या जाके गाड़ियों की एंट्री शेंट्री की वीडियोस वगैरह बनाते हैं, थोड़ा शोगल मेला लगाते हैं जाके, ताकि लाहौरों को भी पता चलना चाहिए कि पिंडी से कोई बंदा आया है। खैर बाकी अब हम लोग चलते हैं ऑटो शो पे, और बाकी व्लॉग हम लोग वहीं पे बनाएंगे। चलो चलो लेट्स गो।
ऑटो शो भी इंजॉय कर लिया, बहुत अच्छा गुजर गया। बाकी यार भूख आपके भाई को इस टाइम बहुत सख्त लगी हुई है, क्योंकि आपके भाई ने सुबह का नाश्ता भी करना भूल गया था। खैर सुबह का नाश्ता भी करना भूल गया, दोपहर को भी अली ने कुछ नहीं खिलाया हमें बाहर से, क्योंकि ऑटो शो में हम लोगों को गाड़ियाँ इतनी अच्छी लग रही थी, इतनी अच्छी लग रही थी। आपका भाई गाड़ियों के अंदर ही मशगूल हो गया और गाड़ियाँ देखते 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 आपके भाई को भूख का फील ही नहीं हुआ। खैर अभी जब सारी गाड़ियाँ चली गई हैं यहाँ से, तो आपके भाई को फील हो रहा है जैसे कि आपके भाई के जैसा के दरमियान में कोई हिस्सा भी है और जहाँ पे कुछ लोग दौड़ रहे हैं सही ज़ोरों ज़ोर से। खैर बाकी अब हम लोग चलते हैं बाहर, जाके खाना पीना करते हैं और थोड़ा बहुत लगाते हैं एंजॉय वहाँ पे बैठ के और देखते हैं। बाकी चले बाबा जी सब्जी लगी हुई है, लेकिन हम लोग खाएंगे कढ़ाई। कैसे अली, कढ़ाई कैसी लगी है? खैर वो सर्दी बहुत है बाहर, इसलिए यहाँ से आके थोड़ी गर्माइश वगैरह लेते हैं और थोड़ा बहुत चिल भी करते हैं, क्योंकि ऐसे बाद अभी हमने काफ़ी दूर जाना है घर को ठंड में। क्या नाम है चैनल? अब्दुल्ला बोल गो। अच्छा तो यार अब्दुल्ला फैसलाबाद से लाहौर भी आ गया, उसने ऑटो शो भी देख लिया, लेकिन इन सब के बीच वो एक बात तो भूल ही गया कि आज उसकी थी सालगिरह। तो अब हमें तो याद है, तो आज हम जाएंगे और उसकी मनाएंगे सालगिरह। गाइस एक मिनट इसको आज हमारे इस केक की सालगिरह, इस केक की सालगिरह और हम ये केक काटने लगे। Happy birthday, happy birthday, turn up for your birthday, it's your birthday. Happy birthday यार, सबको बुलाओ। दूल्हा मैं भी यार, दूल्हा मैं भी, चल छुट्टी कर दी मेरा यार। लाल भाई आपके लिए मेरे पास स्पेशल